ब्लोटिंग और पेट फूलता है क्या? कब से हो रहा है ये? फ्रॉम द स्टार्ट। कितने साल हो गए होंगे? सबसे डांस कर रही हूँ 9 years की। 9 साल से है। ये नाभि ऊपर चढ़ी हुई है, सेट कर देते हैं इसको। लूज करें, सांस आने दे और जाने दे, रोकना नहीं है सांस को। घुटना मोड़ो जी, मोड़ो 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 मोड़ो। अब सीधा कर लो। सेट होगी ना?